અમદાવાદ શહેરમાં રોજગાર મેળા અંગે સમયાંતરે ચર્ચાઓ થતી રહે છે આજે તેનો અંત આવ્યો ભાજપ સરકાર લાંબા સમયથી રોજગાર અને શિક્ષણથી જે કરતી હતી તે મુજબ આજે નરોડા વિધાનસભા મત વિસ્તારની વાત કરીએ તો અઢારમી વધુ મલ્ટીનેશનલ કંપનીઓ છે તેવી જ રીતે આ રોજગાર મેળામાં પચીસમી વધુ કંપનીઓએ લોકોને રોજગાર સર્ટિફિકેટ આપવામાં આવ્યા હતા એક રિપોર્ટ ગુજરાત ગીતા ન્યૂઝ प्राप्त करने के लिए तो इस रोजगार मेले का उद्देश्य यही था एक साथ 20 टॉप कैडर की कंपनियों को हमने यहाँ पे बुलाया तो आम तौर पे अगर आप देखेंगे तो आप एक कंपनी में इंटरव्यू देने जाओ उसके बाद दूसरे ही, तो ऐसे कर करके दो से छह महीने आपके बर्बाद होते हैं तो बच्चों का समय बर्बाद ना हो इसलिए एक साथ एक समय पे इतनी सारी कंपनी को हमने आमंत्रित किया और यहाँ पे रोजगार मेले का आयोजन करवाया આઈટીઆઈ કુબેરનગર ખાતે રોજગાર મેળાનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું ખૂબ મોટી સંખ્યામાં યુવાનોએ આ રોજગાર મેળામાં ભાગ લીધો છે અમારા સ્થાનિક ધારાસભ્ય શ્રી ડોક્ટર પાયબેન કુકરાણી અને એમની આખી ટીમ દ્વારા આ રોજગાર મેળાનો ખૂબ પ્રચાર પ્રસાર કર્યો હતો આઈટીઆઈ પોતે અને રોજગાર કચેરીએ પણ પ્રચાર પ્રસાર કર્યો હતો એના ભાગરૂપે मोटी संख्या में युवा ट्रेनिंग दरमियान जो युवा खूब सारू काम करते तो कंपनी में एब्सॉर्ब करते हैं उज्जवल भविष्य बन सकते है कि मोदी जी का जो विजन है 2047 का विकसित भारत का उसमें ये जरूर से योगदान करेंगे ऐसा मेरा विश्वास है आज अगर मैं कहूं तो कुछ समय पहले की ही बात है जब मैंने हमारे कैबिनेट मंत्री श्री लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट सम्मानीय भगवंत सिंह राजपूत जी के पास ये प्रस्ताव रखा था है है ना कि टॉप आकर हमारे जो बच्चे हैं उनका आम तौर पे अगर मैं आपको बताऊं पीढ़ी बाई इतनी सारी कंपनियां आज जो हमारे बीच में आई है आम तौर पे मैं खुद इंटरव्यू देने भी जाऊं ना तो ये सारी कंपनियों में इंटरव्यू देते देते तो आप सबके छ से अधिक महीने जो इंटरव्यू देते में व्यर्थ होते थे उसको हमने बचाने का आज ये प्रयास किया है और इस कार्य में हमारा साथ देने के लिए जो आयोजक है आज के जो श्रम रोजगार के अधिकारी सा, खूब मेहनत करके आज का ये जो कार्यक्रम है उसको सक्सेसफुल बनाने का जो प्रयत्न किया है उनका भी मैं आभार व्यक्त करना हूँ टाटा मोटर्स मारुति सुजुकी दिव्य भास्कर एक्सिस बैंक मदरसन सुमी ने, ने, नेस्ले इंडिया जे, जेटके लूबी डी मार्ट डेंगीडम्स लाइक साइनबीकम ऐसी बड़ी बड़ी टॉप कैडर की कंपनियां है ये ऐसी वैसी कंपनियां नहीं है यहाँ पे आपको प्लेसमेंट भी इतनी अच्छी ही मिलेगी मुझे ये भी पता चला कि दिव्य भास्कर की जो सबसे बड़ी अच्छी खासी जो पोस्ट होती है उसके लिए भी रिक्रूटमेंट के लिए आज हमारे पास टीम यहाँ पे मौजूद है तो ये सभी कंपनियों का भी मैं धन्यवाद कहना चाहूंगी कि आपने हमारे विस्तार को ये मौका दिया